देख रहे हो मांगा तो मोटा सा कितने हो पहला बताया ऐसा ही दाम है। ऐसा नहीं चलता। तुझे पहले ही बताया था। पहला बताया था। 20 बार बता के तब बैठाया तुझे। नीचे उतर जाए कोई दिक्कत नहीं आना। और सवारी बतेगी गाड़ी में बैठ कोई क्या बहस को तो बनाया जब पहले बताया फिर ये काम नहीं चलता। पकड़े से गुस्सा तुझे क्या बताया तुझे कहानी बतेगी जब गाड़ी पड़ी नहीं बैठ रहा था। अरे यार बताएगा बताए इमरजेंसी जहाँ सब बिना इमरजेंसी कौन जा रहा बिना इमरजेंसी राजीव बस कोई नहीं निकलता घर से। जब कुछ इमरजेंसी होगी तभी जाओ। इमरजेंसी एकदम निकल रहा है। 100 रुपये देगा वापस अभी नोट डाल दो यार। एक बात बताओ जब पहला बता रहे सुविधा दे रहे फिर तो इतनी वो कर रहे पैसे लेकर ऊपर जो पहला बता देता इसमें नीचे ऊपर नहीं तेरी चॉइस नहीं चले यहाँ वे भी तेरे कथी है जो उनसे नीचे बैठे वे भी तेरे नहीं लगे। किसने दिया साथ में